के साथ आना है जी। ठीक है ना। तो चलिए आप प्लैंक लगाएंगे। ओके हम दूसरी टाइप के प्लैंक लगाएंगे। चलिए आपने स्टार्ट कर दिया? हाँ बिल्कुल 1 जी। 2 3। तो आज हम एक ही एक्सरसाइज के बारे में बात करेंगे हाँ जैसे और वो हमारे फॉल बॉडी की मसल्स को स्ट्रेंथ देने के लिए होगी। अच्छा। स्पेशली हमारी कोर मसल्स यानी बैक मसल्स। हाँ ठीक है ठीक है। ओके और हमारे हिप, थाई, सर्वाइकल, शोल्डर, ठीक है, अपर बैक, लोअर बैक, बटक रीजन, इन सबको स्ट्रेंथ देने के लिए ओनली एंड ओनली वन एक्सरसाइज। ठीक है तो इसके लिए हम पोजीशनिंग बनाएंगे। हाँ प्लैंक की। दिस वन, दिस इज द टाइप ऑफ प्लैंक। देखिए सिंपल भाषा में अगर आप बोले हैं तो ये प्लैंक एक्सरसाइज है ठीक है ना। इसमें और आप ऐसे इसमें करेंगे। अबे ओ मोबाइल पे लगेगा। ये हिप वाला पोर्शन ऊपर उठाओ। हाँ हिप वाला ऊपर ले। युवराज भाई उधर, हाँ साथी भाई उधर। हाँ क्या? ए इसको थोड़ा पीछे ले जा। हिप वाला पोर्शन ऊपर। ऊपर है भाई, नेक ऊपर है। स्ट्रेंथ, नेक स्ट्रेट। हाँ ए थोड़ा इसको कैमरा को सही कर। आपका ये हिप वाला नीचे है, हिप वाला ऊपर करें। और ऊपर इससे हाँ, ऊपर। बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा हिप को ऊपर किया जाए। हाँ थोड़ा पीछे ले जा। ये तो चीटिंग हमारे युवराज नहीं आ रहा साइड में ले है। जा। युवराज भाई को लेना है पीछे स्क्रीन ले में। ले बेटा पीछे। ये शुरू में बाजी मॉडल थोड़ी है, युवराज मॉडल है हमारा युवराज। युवराज भाई, युवराज भाई। अबे पीछे ले ले। 4.5 मिनट का। सबका ले मजे ले रहा है युवराज। आजकल नॉर्मली 15 सेकंड भी नहीं कर पाता है। अच्छा ये क्या हुआ? बाजी मैं भी हूँ। यस। मेरा कब तक चलेगा? 2-3 मिनट और। पुशअप करे। अबे सामने छोड़ो। अबे दिख रहा हूँ मैं आ रहा हूँ देख। मेरे को तो लग हाँ नहीं तीनों रहा, आ रहे हैं। मर रहा है अभी तो स्ट्रेच ही नहीं आ रहा। ठीक है रेडी एक। अबे मशीन दिया करो, चल ले मशीन दिया कर रहा है। ऐसे नीचे से लगा लो बाजी। बाजी पंप ले लो अभी।